उत्तर बंगोपसागर लघुचाप 4 दिन वर्षा विभिन्न जिला को रेड अलर्ट। तेबे भिडियोटी को देखा पूर्व आम चैनल को जदि एपर्यंत सब्सक्राइब करना तो एवं ही सब्सक्राइब कर दिंतु और पाखर बेल आइकन टी दबाई दिंतु आगु केमती अपडेट खबर गुड़िक सर्वप्रथम जानापी। तेबे घूर्णिबलय प्रभाव में बंगोपसागर और यार पार्श्ववर्ती अंचल में आज एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। तेबे लघुचाप प्रभाव में मौसुमी सक्रिय होगा सहित राज्य में आसंता 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत वर्षा लगी रहिबो। मौसुमी एवं सक्रिय थिबा बेले आज 28 तारिख पर्यंत यार प्रभाव में मध्यमरू प्रबल वर्षा होब। आज बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, मयूरभंज और केन्दुझर में प्रबलरू अति प्रबल वर्षा होबार संभावना थिबारु एथिपई येलो वार्निंग एवं सुंदरगढ़ और देवगढ़ में प्रबल वर्षार संभावना थिबारु सेठारे येलो वार्निंग जारी होइछि। आउ आसंता काली बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, केन्दुझर, मयूरभंज, ढेंकानाल, अनुगुल और देवगढ़ में प्रबलरू अति प्रबल वर्षार संभावना थिबारु एसबु जिला को रेड वार्निंग जारी होइथिबा बेले पुरी, खोर्धा, सुंदरगढ़, संबलपुर, सोनपुर, बौद्ध, बलांगीर और कंधमाल रे अति प्रबल वर्षार संभावना थिबारु ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। सेहिपरि झारसुगुड़ा, बरगढ़, कलाहांडी, नयागढ़, गंजाम, नुआपड़ा, नवरंगपुर, मालकानगिरी और कोरापुट रे अधिक वर्षार संभावना थिबारु से सबु जिला को येलो वार्निंग जारी होइछि। आउ आसंता 27 तारिख में संबलपुर, सोनपुर, बरगढ़, बौद्ध, बलांगीर, कलाहांडी, कंधमाल, नुआपड़ा और देवगढ़ में प्रबलरू अति प्रबल वर्षा होबार संभावना थिबारु एसबु जिला को रेड वार्निंग जारी करा जायथिबा बेले झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, नवरंगपुर, कंधमाल, अनुगुल और केन्दुझर को ऑरेंज वार्निंग एवं ढेंकानाल, मयूरभंज और बालेश्वर, मालकानगिरी, कोरापुट और जाजपुर को येलो वार्निंग जारी होइछि। 28 तारिख में राज्य में 7टी जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही।